दादी कोयला की ट्रेन से घर जा रही थी और एक आम खाकर रेगिस्तान में फेंक देती है। कुछ ही दिनों में उसी आम के फल से एक आम का पौधा उगाता है, लेकिन जल्द ही तेज धूप से पौधा सूख जाता है। तभी उसी जगह से एक दादा पेड़ को सूखता देखकर नीली जादुई दवा डाल देते हैं। आम का पेड़ बड़ा होकर लाखों आम के फल देने लगता है। दादा ट्रेन लेकर आते हैं और आम को भरकर ले जाते हैं, लेकिन अब आम फल देना बंद नहीं करता तो दादा घबरा जाते हैं और सूखने वाला दवा डाल देते हैं। पेड़ रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।